जगत के पालनहार भगवान विष्णु को कई नामों से जाना जाता है। इनमें एक नाम जनार्दन है। इसका अभिप्राय यह है कि भगवान विष्णु चराचर के रक्षक हैं। उनकी कृपा से संपूर्ण सृष्टि गतिशील है। चराचर के स्वामी भगवान विष्णु के शरण में रहने से व्यक्ति विशेष को भूलोक पर सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है। हिंदू धर्म में हर दिन का अपना विशेष महत्व होता है। सप्ताह का प्रत्येक दिन किसी न किसी देवी देवताओं का दिन माना जाता है। ठीक इसी प्रकार का गुरुवार का दिन भगवान विष्णु और बृहस्पति देव को समर्पित रहता है। इस दिन विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने और व्रत रखने से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। जो भी लोग भगवान विष्णु के गुरुवार के दिन पूजा अर्चना करते हैं, उन्हें मोक्ष प्राप्त होता है। प्यारे भक्तों, यह मंत्र समाज में मान प्रतिष्ठा दिलाता है। अगर आप कई प्रयासों के बाद भी नौकरी सफल नहीं हो रहे तो आपको रोजाना इस मंत्र का जाप 108 बार करना है। इस उपाय को करने से व्यक्ति की नौकरी की समस्या तुरंत हल हो जाती है और घर में आर्थिक सुधार आता है। यह मंत्र एक रामबाण का काम करता है। इस मंत्र को करने से जो भी काम आपके सालों से नहीं बन रही, कोर्ट कचहरी से आप परेशान हैं, धंधा व्यापार नहीं चल रहा, यह मंत्र इतना प्रभावशाली है। अगर आप नियमित रूप से इस मंत्र का जाप करेंगे तो अवश्य ही लाभ होगा। गुरुवार के दिन भगवान विष्णु जी की पूजा करने का विधान है। इसके साथ ही देवताओं के गुरु माने जाने वाले गुरु बृहस्पति की भी पूजा की जाती है। गुरुवार के दिन विधिवत तरीके से भगवान विष्णु की पूजा करने के साथ केले की पूजा जरूर करना चाहिए। इसके साथ ही भोग में गुड़ चना चढ़ाना शुभ माना जाता है। विधिवत तरीके से पूजा करने के बाद इन मंत्रों का जरूर जाप करना चाहिए। मान्यता है कि इन शास्त्रोक्त मंत्रों का जाप करने से जातक को हर तरह के कष्टों से छुटकारा मिल जाता है और सुख समृद्धि का प्राप्ति होती है। श्री हरि विष्णु जी के इस मंत्र का जाप करने से बड़ी समस्या भी घुटने टेक देती है, लेकिन मंत्र को पूरे विश्वास और श्रद्धा के साथ 108 बार ही करना चाहिए। मैं यकीन दिलाती हूँ कि श्री हरि विष्णु जी की कृपा प्राप्त होगी। भगवान विष्णु के साथ मां लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा करें। इसके साथ इस मंत्र का जाप करें। इस मंत्र का जाप करने से सभी दुखों से व्यक्ति को छुटकारा मिल जाता है। इस मंत्र को आप कभी भी सुन सकते हैं। अगर आपके पास वक्त नहीं है तो आप इस मंत्र को मोबाइल में चलाकर छोड़ दीजिए। श्रवण मात्र से भी इस मंत्र का लाभ अवश्य प्राप्त होगा। यह मंत्र इतना पावरफुल है, जो भी इसे सुनकर भी छोड़ देता है उसे धन लाभ की खुशखबरी अवश्य मिलती है। जो लोग धन की समस्या से ज्यादा परेशान रहते हैं, जिनके घर परेशानी पांव पसार कर बैठी है, जाने का नाम नहीं ले रही है, कर्ज बोझ लगातार बढ़ता ही जा रहा है, आप अपने जीवन में बहुत परेशान हो गए हैं, उम्मीद की कोई भी किरण नजर नहीं आ रही। प्रिय भक्तों, भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से कष्टों से मुक्ति मिलती है और मन को शांति मिलती है। मंत्र जाप करते समय इस बात का ध्यान रखें कि मंत्रों का उच्चारण साफ स्वच्छ स्थान पर ही करें। वह स्थान शांति प्रिय होना चाहिए। अगर नियमित रूप से भगवान श्री हरि विष्णु के इन मंत्रों का जाप किया जाए तो ये काफी फलदायी सिद्ध होते हैं। भगवान विष्णु संपन्नता और वैभव प्रदान करने वाले माने जाते हैं। उन्हें प्रसन्न करने के लिए पूजा पाठ के साथ साथ ही उनके इन प्रिय मंत्रों का भी जाप कर सकते हैं। इस मंत्र का अगर रोज जाप किया जाए तो व्यक्ति के घर में लक्ष्मी का वास होता है, साथ ही घर में कभी अन्न और धन की कमी भी नहीं होती है। इस मंत्र का जाप करने से दाम्पत्य जीवन में सुख मिलता है, पति पत्नी के बीच का संबंध अच्छा रहता है। अगर आप कर्ज से मुक्ति पाना चाहते हैं तो इस मंत्र का जाप करें, इससे आर्थिक तंगी दूर हो जाती है। वह कौन सा मंत्र है, इसे जानने के लिए हमारी वीडियो में अंत तक बने रहे। लेकिन अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे भक्ति सागर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे सबसे पहले आपके पास हमारा नोटिफिकेशन पहुंचे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो सच्चे दिल से एक लाइक और हमारे भक्ति सागर चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में राधे राधे अवश्य लिखें। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं
विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं
योगी मिथ्यानज्ञेयम् वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिमिथ्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिमिथ्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिमिथ्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिमिथ्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिमिथ्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिमिथ्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिमिथ्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं
भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं
लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानज्ञेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं
सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं
विश्वाधारं गगनसदृशं मेदिवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेदिवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेदिवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेदिवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेदिवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेदिवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेदिवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगेयं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलौकिकनाथं